पानी के बारे में क्या कहना चाहते हैं आप? पानी के बारे में देखो किसानों का बहुत नुकसान हुआ है इसमें। अच्छा, सरकार से क्या चाहते हैं? सरकार से चाहते हैं कि कुछ मदद हो जाए किसानों की, अच्छी बात है। ये पानी कहाँ से आप भी आ रहे हैं? ये औरंगाबाद सागर में आते हैं, सभी फसल भरी पड़ी है और बहुत किसानों का नुकसान हुआ है। सर आपका नाम क्या है? आप क्या चाहते हैं सरकार से? ये सरकार कुछ मदद करे तो अच्छी बात है। फसल लग जाएगी। खेत कहाँ कहाँ है आपके? ठीक है, वो ये सामने कौन कौन से खेत हैं आपके? इधर साइड में। हेलो, ये पानी कब आया ये? हेलो, पानी कल दोपहर तक करो आने वाला और आगे आने वाला है क्या? आने वाला तुमने आदमी से 8 लाख से पानी। हाँ, सर आप कुछ बोलना चाहते हैं? हाँ सर, मैं मुकेश कुमार बोल रहा हूँ। हमने एक पैसा करके एक प्लॉट लिया था यहाँ पे। हमारा प्लॉट डूबने वाला है। हम बच्चन लेके कहाँ जाएंगे? ये तो अवैध है, अवैध बना रहे हैं। अवैध करते हो गया, अवैध बना रहे हैं, अवैध रजिस्ट्री हो रही है। जो जो सरकार रजिस्ट्री कर रही है, अवैध करते हो गया। तो सरकार बोलना चाहिए ना सरकार से आपको? जो सरकार रजिस्ट्री कर रही है ना, तो हम क्या बोले? सरकार को बोलना चाहिए, रजिस्ट्री नहीं करनी चाहिए। क्या बात है? आप क्या कहते हैं? नाम क्या है सर आपको? घनश्याम निसार। घनश्याम निसार। आप क्या कहना चाहते हैं? ये कहना चाहते हैं फसल है बिल्कुल तैयार है, फसल बिल्कुल। अभी तो पानी आया नहीं, अभी तो पानी आया नहीं। आने वाला है बिल्कुल। कब तक पानी आएगा यहाँ पे? आज रात में भर जाएगी, आज में भर जाएगा। आज रात में आ जाएगी। अब क्या कहना चाहते हैं सरकार से? सरकार भी यही कहना चाहे कोई मदद है तो बढ़िया है, ना तो किसान तो मर तो रही है। लागत पूरी लगी थी। ये सरकार से गुहार लगाना चाह रहे हैं कि इनके खेत डूबे जा रहे हैं, यहाँ पे फसल है, कुछ फसल है कि कुछ मदद मिल जाए इनको लोगों को। और ये देखो पानी आने वाला है, रात में पानी आ जाएगा यहाँ पे। ये जमुना है इधर साइड में, देखो। चलो अंकल तुम चलो पहले, आज कैमरामैन बन जाऊँ मैं। जमुना है, देखो ये पानी आ रहा है चारों ओर से। देखो ये बैराज मोड़ है, बैराज का पुल है, सारे बांध खुल चुके हैं यहाँ पे। और देखो पानी आने वाला है, कल तक पानी आ जाएगा यहाँ पे, और रात में चढ़ जाएगा यहाँ खेतों में। ये किसानों का नुकसान हो रहा है बहुत ज़्यादा। ये सरकार से गुहार लगाना चाहते हैं कि यहाँ पे कुछ मदद मिल जाए, इनकी फसल बर्बाद हो रही है। तेज खबर चैनल, सलीम खान, मथुरा से। हमारे इस चैनल को ज़्यादा से ज़्यादा सब्सक्राइब करें, लाइक करें और सब लोगों के साथ शेयर करें। थैंक यू।